हरे भरे जंगल के बीचों बीच मिलो नाम का एक शरारती बंदर और सैमी नाम की एक चंचल गिलहरी रहती थी। मिलो अपनी लंबी झाड़ीदार पूंछ के लिए जाना जाता था, जो एक सुंदर लता की तरह उसके पीछे घूमती थी। दूसरी ओर सैमी हमेशा ऊर्जा से भरा रहता था और अपने फुर्तीले पैरों से पेड़ों के चारों ओर घूमता रहता था। एक धूप भरी सुबह मिलो एक शाखा पर आराम कर रहा था और छतरी से छनकर आ रही सूरज की गर्मी का आनंद ले रहा था। सैमी पास के एक पेड़ पर मिलो को देखकर खेलने की लालसा को रोक नहीं सका। उत्साह की चहचहाहट के साथ सैमी मिलो की शाखा की ओर दौड़ पड़ा। मिलो, चलो खेलते हैं, सैमी ने कहा। उसकी आंखें उत्साह से चमक रही थी। मिलो ने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा, जरूर, तुम्हारे मन में क्या है सैमी? सैमी ने मिलो की लंबी पूंछ पर नजर डाली। उसकी आंखों में एक शरारत भरी चमक थी। टैग का खेल कैसा रहेगा? एक बदलाव के साथ मिलो ने उत्सुकतावश भौहें ऊपर उठाई। कैसा टैग? एक दूसरे को टैग करने के बजाय आइए देखें कि क्या मैं आपकी पूंछ पकड़ सकता हूँ, सैमी ने उत्साह से अपनी पूंछ हिलाते हुए कहा। मिलो ने हंसते हुए कहा, तुम्हें लगता है कि तुम मेरी पूंछ पकड़ सकते हो सैमी? यह काफी लंबी और फुर्तीली है। सैमी ने आत्मविश्वास से मुस्कुराते हुए कहा, पता लगाने का केवल एक ही तरीका है। और इस तरह खेल शुरू हुआ। मिलो एक शाखा से दूसरी शाखा पर घूमता रहा। उसकी पूंछ चिकने रिबन की तरह पत्तों के बीच से गुजरती रही। सैमी अपनी बिजली की तेजी से प्रतिक्रिया के साथ मिलो के पीछे दौड़ा। उसकी मायावी पूंछ को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। जब मिलो ने सैमी को चिढ़ाया तो जंगल हंसी से गूंज उठा। अपनी पूंछ को पहुंच से बाहर घुमाते हुए सैमी ने हार न मानने का निश्चय करते हुए असीम ऊर्जा के साथ अपना लक्ष्य जारी रखा। जैसे ही सूरज डूबने लगा, मिलो अंततः नरम पड़ गया और सैमी को उसकी पूंछ पकड़ने की अनुमति दे दी। दोनों दोस्त हंसी के ढेर में गिर गए। उनके दिल इस रोमांचक खेल से खुशी से भर गए। उस दिन के बाद से मिलो और सैमी की दोस्ती और भी मजबूत हो गई, जो जंगल में चंचल रोमांच के लिए उनके साझा प्यार से बंधी हुई थी। और जब भी उन्हें अच्छी हंसी की जरूरत होती तो वे जानते थे कि वे हमेशा एक दूसरे पर भरोसा कर सकते हैं, चाहे वह पूंछों का पीछा करना हो या बस अपने जंगल के घर की सुंदरता का आनंद लेना हो।